वाई जॉइंट क्रैकलिंग आर नॉट ऑलवेज बैड। कभी आपने साउंड सुना होगा नकल्स के क्रैकलिंग का, या फिर आप बैठ के उठ रहे हैं तो आपके नीचे साउंड आ रहा है। क्या ये हार्मफुल है? कि आपने दिमाग में ये तो नहीं आता कि इसके वजह से कोई प्रॉब्लम हो सकती है? मोस्ट ऑफ द टाइम ये हार्मफुल नहीं होता है। जब भी जॉइंट में गैस बबल या फिर कोई फ्लूइड बस्ट होने की वजह से ये साउंड आता है, विच इज़ नॉर्मल। जैसे कि आपने पुराने लोगों को कहते हुए सुना भी होगा कि इस साउंड से कोई अर्थराइटिस नहीं होता या फिर कोई रिस्क नहीं है, और इसकी स्टडीज़ भी हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम नहीं होता है। हमें सावधान कब रहना है कि अगर ये साउंड आ रहा है, साउंड के साथ आपके जॉइंट में पेन भी आ रहा है, प्लस जॉइंट मूवमेंट भी रिस्ट्रिक्ट है, तब हमारे जॉइंट में प्रॉब्लम हो सकती है अर्थराइटिस की, या फिर ये कार्टिलेज वेयर ऑफ के वजह से भी होता है, जिससे कि हमारे जॉइंट आपस में रब करने लगते हैं। और ये अदर कंडीशंस भी हैं नी की, जैसे कॉन्ड्रोमलेशिया पटेले और अदर जॉइंट कंडीशन जिसके वजह से साउंड आता है। अगर साउंड आने पे पेन आ रहा है, मूवमेंट रिस्ट्रिक्शन है, देन आपको डॉक्टर से मिलना है। अदरवाइज इट्स ए नॉर्मल जॉइंट से साउंड आना